हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आज मेरी रेसिपी है एग फ्राई। एग फ्राई कैसे बनाते हैं, मेरी रेसिपी आपके लिए अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। चलिए एग फ्राई बनाते हैं। सबसे पहला देखिए फ्रेंड, अंडा फ्राई के लिए 4 अंडा, थोड़ा सा नमक, अदरक लहसुन का पेस्ट, ब्लैक पेपर हाफ टी स्पून, रेड चिली पाउडर हाफ टी स्पून, थोड़ा सा तेल, फ्राई पैन, अंडा उबालने लगा। अंडा उबालने के बाद कवर नहीं ढकने का। अब मैं अंडा उबालूंगा 10 से 12 मिनट तक अंडा उबालने का। याद रखें फ्रेंड, 12 मिनट अच्छा पकने का अंडा, इससे पहले अंडा नहीं पकेगा। देखिए फ्रेंड, अंडा पके तक ये मसाला हम मिला लेने का। ये अदरक लहसुन का पेस्ट है, ब्लैक पेपर, रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा तेल डाल रहा हूँ, थोड़ा सा मिला लिया है। देखिए ऐसा मसाला रहेगा, मसाला रहेगा तो अंडे को बनाने के लिए लगाने के लिए अच्छा रहेगा। अभी अंडे में नमक डालने का। क्या है, मैं कवर नहीं ढापा है, बराबर में 12 मिनट उबाला है। ऐसा इस तरह उबालने का 12 मिनट तक अंडा बच जाएगा। अभी मैं इसको ठंडा पानी में डाल के अंडा छील लूँगा। ये अंडा पानी कट रहा हूँ, इसमें ठंडा पानी डालना चाहिए। थोड़ा अंडा ठंडा होने के बाद अंडे को छिलना चाहिए। गर्म में छिलेगा तो अंडा एक बार बराबर नहीं आएगा। देखिए अंडा ठंडा होएगा तो अच्छे से छिला आएगा। Thanks for watching this video. If you like the video, then share it with your friends. You can check out our other video by clicking here. Tell us what video you want to see next, and don't forget to subscribe to our काट रहा हूँ। अभी इसको मसाला लगाने का। देखिए फ्रेंड, मसाला लगा रहा हूँ। अच्छे से पहुंचने का इसको अंदर। बाद में सेटिंग को बदलने का। एक करके लगा लेना इसको। फ्रेंड, अभी अंडा काट लिया है, अभी मसाला लगा रहा हूँ। बस फर्स्ट में आपको इस तरफ सामने लगाने का, क्योंकि सामने से हम लोग तलना चाहिए। अगर पीछे से हम लोग तलेंगे तो वो अंदर की पीली जर्जी निकल जाएगी। जो ऊपर मसाला लगा है वो नीचे आने का, क्योंकि उसी से अंडा टूटता है। वो नीचे आएगा तो अंडा नहीं टूटेगा। अंडा टूटने के साथ देख लिए दोस्तों, अच्छे से लगा है, ऐसा लगाइए। अभी तवा रखेंगे। तवा रख लिया है अंडा फ्राई करने के लिए। ज़्यादा तेल नहीं डालेगा, थोड़ा डालना। अंडा देख के संभाल के उबालने का। अंडा पहले थोड़ा तेल गर्म इस पर डालने का।
आंच कम करने का, इसको ठंडा पकड़ने से बिल्कुल उड़ेगा। आंच बहुत कम किया है, इसके बाद हटा लेने का नीचे होने के बाद। आराम से हटाने का। हो गया है, अच्छा बारीक आंच में फ्राई कर लिया है, संभाल के नहीं उड़नेगा। Thanks for watching this video. If you like the video, then share it with your friends. You can check out our other video by clicking here. Tell us what video you want to see next, and don't forget to subscribe to our channel. देख लिया ना फ्रेंड कैसा बनाने का, सेम ऐसा बनी है, बहुत अच्छी रेसिपी है। अगली बार और एक रेसिपी से आपके पास आऊँगा, ज़रूर कमेंट कीजिए कैसी है रेसिपी।